अगर आप खाँसी से परेशान हैं, खाँसते-खाँसते आपका मुँह लाल हो जाता है, आपकी खाँसी रुकने का नाम नहीं लेती है, तो मैं आज आपको ऐसे घरेलू फ़ॉर्मूला बताने जा रहा हूँ, जिसका प्रयोग करने से कुछ ही दिनों में आपकी खाँसी हमेशा-हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी और आपको खाँसी से होने वाली परेशानी से छुटकारा मिल जाएगा। आपको करना क्या है, आपको अपनी रसोई से इलायची, पीपली और दालचीनी तीनों को बराबर मात्रा में लेकर पाउडर बना लें और उस पाउडर को आधी चमची शहद के साथ मिला के गुनगुने पानी के साथ इस्तेमाल करें। इसका इस्तेमाल करने से कुछ ही दिनों में आपकी खाँसी से आपको हमेशा-हमेशा के लिए राहत मिल जाएगी।